हेलो मेरे प्यारे दोस्तों, आज हम आपके लिए लाए हैं आकृति नाम की सबसे बेहतरीन आई लव यू शायरी। अगर शायरी का एक लाइन भी पसंद है दोस्तों तो वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा। तो चलिए दोस्तों, हम शायरी को स्टार्ट करते हैं। कुछ लोग खोने को प्यार कहते हैं तो कुछ लोग पाने को प्यार कहते हैं। कुछ लोग खोने को प्यार कहते हैं तो कुछ लोग पाने को प्यार कहते हैं। पर हकीकत तो ये है मेरी जान, पर हकीकत तो ये है मेरी जान, हम तो बस निभाने को प्यार कहते हैं, हम तो बस निभाने को प्यार कहते हैं।